अभी प्रॉप मैंने ऐसे लगाई हैं, ठीक है, रेड प्रॉप प्लस रे पे, ब्लैक प्रॉप माइनस रे पे, तो रीडिंग आ रही है, सही है। अगर हमने प्रॉप को चेंज कर दिया, पलट के लगा दिया, फिर भी अगर यहां पर रीडिंग आ गई तो भी क्या है, ये खराब है। तो सिंपल सी सरल भाषा में एक लाइन में समझिए कि एक तरफ से वैल्यू आए तो सही है, बात बाकी किसी भी कंडीशन पे क्या है, डायोड आपका खराब है। तो एक लाइन में ये तो टेस्टिंग आपको लिखना ही लिखना है, और एक लाइन में अगर आप खत्म करना चाहते हो तो इसका मतलब है एक तरफ से वैल्यू आएगी तो डायोड सही है, और इसके बाद बीप करता है, रिवर्स आता है, वैल्यू नहीं आती तो कैसा है, डायोड खराब है। लिखो फिर टेस्टिंग कराते हैं।